हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रूही नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। गम में खुशी की वजह बनी है मोहब्बत, गम में खुशी की वजह बनी है मोहब्बत, दर्द में यादों की वजह बनी है मोहब्बत। जब कुछ भी न रहा था अच्छा इस दुनिया में, जब कुछ भी न रहा था अच्छा इस दुनिया में, तब हमारे जीने की वजह बनी है मोहब्बत, तब हमारे जीने की वजह बनी है मोहब्बत।